हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में आप देखेंगे डी मार्ट, रिलायंस स्मार्ट बाज़ार और विशाल मेगा मार्ट का एकदम लेटेस्ट कलेक्शन। और यहाँ पर आपको फेस्टिवल डिस्काउंट भी मिल जाएगा, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। और यहाँ का एड्रेस मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दिया, आप वहाँ जाकर चेक कर सकते हैं। और अगर चैनल पर पहली बार आएँ तो उसको सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाली वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें।